Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, students. The content that we will going to discuss today, it is from the course titled Curriculum Design and Instruction. The course code is EDUC2118. For today's discussion, I have the following learning objectives for you. First of all, we will going to discuss curriculum evaluation. Definitely, curriculum evaluation is a familiar term for you. Why and how? In your chapter number one, you got just about a curriculum evaluation. You come to know about it in the definition of curriculum. You come to know about the elements of curriculum. You come to know about it how in different philosophies this element of curriculum changes because of the philosophical orientation. And then we discuss about the curriculum evaluation in every model. In every model, we come to know about it. Ke chahe wo Taylor model ka actual phase or last phase of curriculum evaluation important phase tha chahe wo Wheeler ka model ho or Exactly model ho jiske andar curriculum phase ka jo last phase hai wo curriculum evaluation hai jo ek nayi beginning deta hai model ko uski findings ya humne koi bhi models padhe koi bhi curriculum design padhe we come to know something about curriculum evaluation exactly what it is and how we do it isko ab hum padhenge. And it is not easy actually like the other stuff in the curriculum to evaluate curriculum or curriculum evaluation ki meaning kya hai, scope kya hai, usko hum zara usse related issues ko isme discuss karenge. Then I have chosen two models of curriculum evaluation for you. The first model is the Stafford-Bean model and the second model sounds so interesting. It is Isner's Kronosharship model. Let's begin with the curriculum evaluation. So most of the time jo cheez sab agree karte hain wo ye agree karte hain ki curriculum evaluation bahut zaruri hai aur curriculum evaluation jo hai wo zarur honi chahiye. Jab hum curriculum ki planning karte hain usko implement karte hain to hum usko end mein evaluate karke dekhte hain ki uski implementation jo hai wo sahi hui ya nahi hui. Agreement कहाँ से आता है? When we talk about evaluation meaning and purpose and how to employ its result. कि जो कुछ हम evaluate कर रहे हैं, उसका purpose और meaning क्या है? और इसके जो results होंगे, हम उससे क्या find out करेंगे? वो results हमें क्या बताएंगे? So उन results को हम कैसे define करते हैं? वो हमें क्या describe करते हैं? उन results का क्या scope होता है? और वो हमें क्या बता सकते हैं क्या नहीं बता सकते उन रिजल्ट्स की क्या लिमिटेशन और स्ट्रेंथ होती हैं और पूरा पर्पस एवेल्युएशन का क्या होता है इसके ऊपर वी हैव मल्टीपल डिबेट्स और हमें मल्टीपल डिबेट्स कहाँ से मिलेंगी फिलॉसफी से मिलेंगी. सो हम क्या करते हैं हम उसके लिए मुख्तलिफ तरीक़ों से डाटा कलेक्शन करते हैं. टेलर मॉडल में हम स्टूडेंट के लिए टेस्ट बनाते हैं जिसको बेस किया जाता है स्टूडेंट लर्निंग आउटकम पे. और अगर बच्चे बहुत अच्छे नंबर ले लें तो हम कहते हैं करिकुलम बड़ा ज़बरदस्त इम्प्लीमेंट हुआ. व्हीलर मॉडल भी जो है समवट हैव द सेम सिचुएशन के उसके अंदर भी जो है बिहेवियर ऑब्जेक्टिव इस्तेमाल होते हैं और स्टूडेंट का टेस्ट लेके पता चलता है कि करिकुलम सही तरीके से इम्प्लीमेंट हुआ या नहीं हुआ स्टूडेंट के आउटकम के स्कोर्स के ऊपर और टीचर्स की फीडबैक के ऊपर. लेकिन हमने एक और स्किल बैक का मॉडल पढ़ा था और उसके अंदर हमें पता चला कि एवेल्युएशन के जो रिज़ल्ट हैं वो बिल्कुल ही डिफरेंट तरीके से आते हैं. ये कोई स्टेट इम्तहान लेके नहीं बताती कि टीचर्स ने करिकुलम अच्छा पढ़ाया है बुरा. टीचर ख़ुद बताता है कि ये करिकुलम जब मैंने पढ़ाया तो मुझे क्या चैलेंजेस आए मेरी क्लास के डायनामिक्स क्या थे मेरी क्लास के बच्चे कैसे डिफरेंट थे उनकी नीड्स कैसे डिफरेंट थी उनकी स्किल और वैल्यूज़ कैसे डिफरेंट थी. ये करिकुलम मेरी क्लास की नीड्स उनकी इंस्पिरेशन उनके इंटरेस्ट के मुताबिक है या नहीं है और ये कितना सक्सेसफुल हुआ या फेलियर हुआ. तो दे एक्चुअली टीचर्स डिटरमिनेट बाय देमसेल्फ. तो डेफिनेटली जब वो बताते हैं तो उनके पास जो डाटा होता है वो सिर्फ स्टूडेंट का रिजल्ट्स ही नहीं होते. एक जो बोर्ड का पेपर ले लिया जाता है और पता चल जाता है कि भाई इस स्कूल के बच्चों के इतने ज़्यादा नंबर आए और इस स्कूल के बच्चे इतने बच्चे जो हैं वो फेल हो गए. टीचर्स जो हैं दे हैव डिफरेंट एंड मल्टीपल काइंड ऑफ डाटा. उसमें बच्चों की मल्टीपल असाइनमेंट्स प्रेजेंटेशन रिकॉर्डिंग्स उनके पोर्टफोलियोस, उनकी एक्टिविटीज़ वर्कशीट्स अवेलेबल होती हैं. तो ये डाटा किसी और तरह का डाटा होता है. सो जो भी हमारी जजमेंट होती है वैल्यू जजमेंट
जो अवैल्यूएशन में डेफिनेटली हम जब भी किसी प्रोग्राम की करते हैं इम्प्लिसिटली और एक्सप्लिसिटली वी एक्चुअली एंड अप ऑन अ वैल्यू जजमेंट, वो डिपेंड करती है कि आपके पास डेटा क्या है, क्या आप वैल्यू जजमेंट कर रहे हो कि करिकुलम अच्छा या बुरा इम्प्लीमेंट हुआ स्टूडेंट के चेक पॉइंट एग्जाम्स पे, जैसे कि हमारे मैट्रिक और एफए के होते हैं, या स्टूडेंट की पूरी साल की फॉर्मेटिव असेसमेंट की जो टीचर अवैल्यूएशन और एविडेंसेस निकालता है उसके ऊपर क्या डाटा है और फिर हम उसे कैसे देखते हैं, हेयर थिंग्स एक्चुअली टर्न डिफरेंट. करिकुलम अवैल्यूएशन, इन करिकुलम अवैल्यूएशन अटेंशन फोकसेस ऑन बोथ टीचर स्टूडेंट एक्शन दैट रिजल्ट इन स्टूडेंट लर्निंग स्पेसिफिक कॉन्टेंट इन स्किल. डेफिनेटली जब हम करिकुलम अवैल्यूएशन करते हैं तो उसमें दो हमारे की एक्टर्स होते हैं जिन्हें हम देखते हैं. कौन हो सकते हैं? डेफिनेटली टीचर्स और स्टूडेंट्स, और दोनों के एक्शन की अवैल्यूएशन होती है. स्टूडेंट्स का एक टेस्ट लिए जाते हैं और टेस्ट लेने के बाद उनके रिजल्ट आते हैं, हमें पता चलता है कि स्टूडेंट को कितना आ गया, और उस स्टूडेंट के जो नंबर आते हैं कॉन्टेंट में और स्किल में उससे हम अज्यूम करते हैं कि टीचर ने कैसा अच्छा पढ़ाया होगा या बुरा पढ़ाया होगा. Questions on curriculum evaluation methods kya hai? This is so important to learn and understand before actually moving into evaluation model. Number one, proficiency suggests high standard, but we must ask how high and for whom. Iska matlab ye hai ki agar hum ye samajhte hain ki kisi curriculum ko evaluate karne ka acha tarika ye hai ki student ko test diye jaye, exams diye jaye, jise hamare yahan board ke paper hote hain, aur board ke paper mein hame pata chal jata hai ki student ke kitne number hai. फिर हम ये देख सकते हैं कि किस स्कूल के बच्चे जो हैं ज़्यादातर बच्चों के प्लस 80% मार्क्स हैं, कौन से स्कूल्स ऐसे हैं जहाँ मेजॉरिटी बच्चे जो हैं 60 प्लस और 70 और 80 के परसेंटेज के अंदर नंबर ले गए, वो कौन से स्कूल हैं जहाँ के मोस्टली बच्चे जो हैं या हाई परसेंटेज है तमाम स्कूलों की नस्बत उन स्कूल्स की जहाँ मैथ में बच्चे फेल हो गए या फिज़िक्स केमिस्ट्री और बायोलॉजी में बच्चे फेल हो गए. ये क्या है? ये हमारे पास बच्चों के टेस्ट के स्कोर हैं, और हम किस चीज़ को देख रहे हैं? स्कोर्स को देख के सजेस्ट कर रहे हैं कि जो करिकुलम इन्हें पढ़ाया गया था अब वो करिकुलम कितना सक्सेसफुली पढ़ाया गया और बच्चों को कितना आ गया. सो ये क्या कहलाती है? प्रोफिशिएंसी. इट सजेस्ट हाई स्टैंडर्ड बट वी मस्ट आस्क हाउ हाई एंड फॉर होम. हाई स्टैंडर्ड मीन कि जो भी जितने आपके अच्छे से अच्छे नंबर आएंगे वो ये सजेस्ट करेंगे कि आपको वो सब्जेक्ट उतना अच्छा आ गया, आपकी प्रोफिशिएंसी उसके अंदर उतनी अच्छी आ गई. लेकिन जब हम कहते हैं कि आपको ये सब्जेक्ट आ गया, आपने ये करिकुलम की गोल्स और ऑब्जेक्टिव अचीव कर लिए, आप में करिकुलम ने जो आपके लिए एम और ऑब्जेक्टिव बनाए थे कॉग्निटिव लर्निंग से, साइकोमोटर अफेक्टिव स्किल्स, साइकोमोटर स्किल्स और अफेक्टिव डोमेन से, वो आप में डिवेलप हो गई, हाउ डू वी नो कि हाउ हाई एंड फॉर होम? इतने हाई प्रोफिशिएंसी स्किल्स या प्रोफिशिएंसी किसी सब्जेक्ट में डेवलप करने का फ़ायदा क्या है? और ये बच्चे जब इसको इस हाई लेवल पे नंबर ले लेंगे, ढेर सारे नंबर ले लेंगे, तो वो करेंगे क्या? इन नंबर से उनको क्या मिलने जा रहा है? व्हाट अबाउट जस्ट अचीविंग द स्टैंडर्ड एट द बेसिक लेवल? हाउ डू वी रिपोर्ट स्टैंडर्ड अटेंड इन द एडवांस लेवल? मस्ट एवरी वन इंगेज इन द सेम बिहेवियर? क्या हम ये समझते हैं कि जो करिकुलम में एक स्टैंडर्ड बिहेवियर बता दिया गया है कि तमाम बच्चे मैथमेटिक्स के ये स्टैंडर्ड सीखेंगे, तमाम बच्चे साइंस के स्टैंडर्ड सीखेंगे, लैंग्वेज के स्टैंडर्ड सीखेंगे, इस्लामियत के स्टैंडर्ड सीखेंगे, क्या हर बच्चे का ये तमाम स्टैंडर्ड सीखना ज़रूरी है? ये तमाम कॉग्निटिव बिहेवियर से गुजरना ज़रूरी है? And must this all be evaluated by high-stake exam administered at a specific time? और क्या इन तमाम चीज़ों में जिसको बच्चों ने सीखा है और उनमें प्रोफिशिएंसी डेवलप की है, क्या उसको चेक करने का सिर्फ एक ही तरीका है कि high-stake exam लिए जाएं जो कि स्पेसिफिक टाइम पे होते हैं, जैसे मैट्रिक के, एफए के, बीए के? अगर बच्चे मैट्रिक, एफए के, बीए के एग्ज़ाम में या आपके कट पॉइंट एग्ज़ाम में एवरेज नंबर ले लें लेकिन एक्चुअली उनका नॉलेज बहुत ज़्यादा हो तो क्या होगा? ऑल्सो कैन वी से विद सर्टेनिटी दैट हाई स्कोर ऑन मैथमेटिक एग्जाम ट्रांसलेट इनटू स्टूडेंट सक्सेस 10 ईयर लेटर? मिसाल के तौर पे इस इतने ढेर सारे नंबर लेने का बच्चों का मकसद और फ़ायदा क्या है? क्या हम ये श्योरिटी दे सकते हैं कि वो बच्चा जिसके मैथ में बहुत हाई स्कोर है
10 साल बाद वो एक ज़बरदस्त किस्म का सक्सेसफुल जॉब में होगा और ज़बरदस्त किस्म का उसका कैरियर होगा। क्या ये हो सकता है कि एक बच्चा हाई स्टैंडर्ड हिस्ट्री में ले ले और उसके बाद वो इफ़ेक्टिवली कंट्रीब्यूट कर सके 15 साल बाद एक ज़बरदस्त सिटीजन के तौर पर? वी डोंट नो कि ये जो गोल्स हैं, पैट्रियाटिक होना, ज़बरदस्त अच्छा रिस्पॉन्सिबल कॉन्ट्रीब्यूटिंग इफेक्टिव सिटीजन होना और सक्सेसफुल प्रोफेशन परसू करना, ये सब्जेक्ट और इनमें प्रोफिशंसी कितना इस मुस्तकबिल को और बड़े गोल्स को अचीव करने में मदद करती है या नहीं करती? दीज आर द इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि हमें करिकुलम एवेलुएशन मेथड के टाइम पे सामने रखने पड़ते हैं। What about the uniqueness of individual student and can everything that we wish to accomplish be measured by exam? How does one measure empathy and tolerance? What is basic empathy? How does one measure proficiency in empathy? So, सिवाय cognitive skills के और हमारी problem solving skills के जो सवालात आते हैं उन्हें हम higher order thinking process पे solve करें, इसके अलावा क्या और स्टूडेंट्स में कोई चीज़ें हमें डेवलप नहीं करनी? हमने क्या स्टूडेंट की यूनिकनेस का ख्याल नहीं रखना? क्या ये तमाम की तमाम चीज़ें जो हम चाहते हैं कि स्टूडेंट्स के बिहेवियर में डेवलप हो, चाहे वो कॉग्निटिव हो, अफेक्टिव हो, साइकोमीटर हो, उन सबको मैयर करने के लिए सिर्फ एक ही तरीका है कि बच्चे एग्ज़ाम ही दें, चेक पॉइंट एग्ज़ाम दें, स्पेसिफिक टाइम पर जो पेपर होता है वही दें। अगर उस पेपर में उनके नंबर आए तो वो कैपेबल और प्रोफिशिएंसी रखते हैं, अगर उसके नंबर नहीं आए तो वो प्रोफिशिएंसी नहीं रखता। लेकिन उन एट्रीब्यूट्स के बारे में क्या ख्याल है जो किसी पेपर से चेक हो ही नहीं सकता, लाइक एम्पैथी, टॉलरेंस, कोऑपरेशन, कोऑर्डिनेशन, काइंडनेस, ऑनेस्टी, इनको कैसे मेजर करें? क्या ये एग्ज़ाम इन चीज़ों को भी मेजर करते हैं? क्या हम ये समझते हैं कि मैथ में अच्छे स्कोर ले लेने से और हिस्ट्री में अच्छे स्कोर ले लेने से एक सक्सेसफुल कैरियर और एक अच्छा सिटीजन बन सकता है? क्या एक सक्सेसफुल कैरियर परसू करने के लिए और इस मुल्क में एक रिस्पॉन्सिबल सिटीजन के तौर पर कंट्रीब्यूट करने के लिए ये ज़रूरी नहीं है कि हम ऑनेस्टी को भी अपने अंदर डिवेलप करें? क्या ये ज़रूरी नहीं है कि हम काइंडनेस को डिवेलप करें? क्या ये ज़रूरी नहीं है कि हम एक ऐसे डिस्पोजिशन रखते हों जिसके अंदर हम लोगों की पुकारे बगैर, बुलाए बगैर उनकी मसाइल को समझ के उनकी मदद के लिए खुद से जाएं, वॉलंटियरली जाएं? क्या ये अच्छे सिटीज़न और सक्सेसफुल कैरियर परसू करने के लिए ज़रूरी नहीं है कि हमें नेटवर्किंग स्किल्स आती हों, हमें कोऑर्डिनेशन कोऑपरेशन आता हो, हमें कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन आता हो कि जब लड़ाई झगड़ा हो जाए तो उस कॉन्फ्लिक्ट को कैसे रिजॉल्व करें, हमें एक दूसरे के साथ एक दूसरे की वैल्यूज़ का रिस्पेक्ट करना आता हो ताकि हम एक इंस्टीट्यूशन में मल्टीपल किस्म के बिलीफ सिस्टम के लोगों के साथ कोऑपरेटिवली चल रहे? सो हाउ डस ओनली मार्क्स मेजर दीज थिंग्स? सो दीज आर इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन इन द करिकुलम एवेलुएशन दैट वी एक्चुअली नीड टू गो एंड चेक इट आउट। अगला जो इशू आता है हमारा करिकुलम एवेलुएशन मेथड के साथ वो ये आता है कि अगर हम सिर्फ और सिर्फ टेस्ट लेते हैं, मैट्रिक का टेस्ट, एफए का टेस्ट, बीए का टेस्ट, एफएससी पार्ट 1-2 का टेस्ट या ग्रेड 8 का पेपर, और उस टेस्ट में हमें क्या पता चलता है? डेफिनेटली सिंपल नॉलेज लेवल की चीज़ें पता चलती हैं कि बच्चों की कॉग्निटिव लेवल क्या है, किस किस्म के सवाल वो हल कर सकते हैं, नॉलेज लेवल के, अंडरस्टैंडिंग लेवल के, एप्लीकेशन लेवल के या एनालिसिस सिंथेसिस एवैल्यूएशन लेवल के। सो वो तमाम सवाल हमेशा कहाँ से आते हैं? कंटेंट में से, और वो इंफॉर्मेशन बेस्ड सवाल होते हैं और एक बेसिक फैक्ट्स होते हैं। एंड वी एस्टिमेट ऑफ स्टूडेंट कमांड ऑफ पर्टिकुलर करिकुलम एरिया बट वी फेल टू गेट एन एक्यूरेट पिक्चर ऑफ द डेप्थ ब्रेथ ऑफ स्टूडेंट नॉलेज एंड कॉग्निशन। सो हम 100 नंबर का सवाल बनाते हैं, एक पेपर बनाते हैं, उस 100 नंबर के पेपर में सपोज करें कि आपको 5 सवाल करने पड़ते हैं, आपके 50 मार्क्स एमसीक्यूज़ के हैं, आप एमसीक्यूज़ कर लेते हैं, उसके बाद आपके पास 5 सवाल रह जाते हैं शॉर्ट आंसर क्वेश्चंस और सब्जेक्टिव मिला के। नाउ वो 5 सवाल और वो जो 50 नंबर के एमसीक्यूज़ थे, क्या वो आपकी एक्चुअल नॉलेज और कॉग्निटिव स्किल मेजर कर लेंगे? इट इज़ नॉट अ श्योरिटी। दैट इज़ अ की इशू विद टेस्ट।
जब हमारी पूरी करिकुलम एवेल्युएशन सिर्फ बच्चों के टेस्ट के स्कोर्स पे डिपेंडेंट हो, उनकी सब्जेक्ट में प्रोफिशिएंसी पे डिपेंडेंट हो और कोई और तरीका ही ना हो करिकुलम को एवेल्युएट करने का, तो सिर्फ टेस्ट स्कोर बच्चों के नंबर इम्तहानात के ये नहीं एक्चुअल पिक्चर बताते कि करिकुलम के जो गोल्स और ऑब्जेक्टिव हैं बच्चों में डिवेलप हुए या नहीं हुए। तो आपका टेस्ट का स्कोर एक्चुअली मैयर नहीं करता, या वो हमें नहीं बता सकता कि हाउ क्रिएटिव यू आर, हाउ कंपैशनेट यू आर, आपकी कमिटमेंट क्या है आपके एक्शंस के साथ, आपकी एरिया ऑफ इंटरेस्ट के साथ, और क्या एंथेसिज्म है। रिजल्ट ऑफ क्वालिटी टीचिंग मे नॉट अपीयर फॉर डेकेड्स। एक और इशू ये है टेस्ट के साथ कि जब हम बच्चों का टेस्ट लेते हैं और बच्चे उस टेस्ट में अपीयर होके जिस तरीके से भी टेस्ट दे लेते हैं, जो भी उनका टेस्ट स्कोर आता है, हम ये उससे एस्टिमेट नहीं कर सकते कि टीचिंग का उन बच्चों पे क्या इफेक्ट हुआ। क्वालिटी टीचिंग का इफेक्ट स्टूडेंट्स के अंदर यकदम डिवेलप नहीं होता, यकदम नज़र नहीं आता, और उसे आप फौरन में ये नहीं कर सकते। सो उसका रिजल्ट कब होता है? इट टेक्स टाइम। जब हम क्वालिटी टीचिंग करते रहते हैं, पढ़ाते रहते हैं, बच्चे क्वालिटी टीचिंग लर्निंग प्रोसेस से गुजरते रहते हैं, एंड आफ्टर अ वाइल they actually develop those attributes, and it takes so much time, sometimes years. So test itni der intezar nahi karte jo har saal ek point pe aate hain jisme aapki age specific hoti hai. So that's how test scores and exam scores or academic scores curriculum implementation ka ek partial view dete hain, actual view nahi dete. वैसे भी जो हमारे एकेडमिक टेस्ट स्कोर होते हैं वो सिर्फ और सिर्फ हमारी नॉलेज को मैयर करते हैं, वो हमारे उन ह्यूमन एस्पेक्ट को मैयर नहीं करते जो कि हम एक सक्सेसफुल लाइफ, पर्सनल और प्रोफेशनल सोशल लाइफ को परसू करने के लिए ज़रूरी हैं। नाउ हमारे पास दो करिकुलम मॉडल हैं, और मैंने आपसे पहले शेयर किया कि हम इन दो मॉडल को डिस्कस करेंगे। इम्पॉर्टेंट थिंग ये है कि जो भी हमारे पास मॉडल होते हैं वो किसी ना किसी फिलासफी में एम्बेडेड होते हैं। एजुकेशनल सोशल वर्ल्ड व्यूज जो होते हैं उनके स्पेसिफिक होते हैं उस फिलासफी से रिलेटेड, और हर फिलासफी जो होती है उसकी अपनी अपनी अप्रोच होती है टीचिंग की, असेसमेंट की, और डेफिनेटली करिकुलम एवेल्युएशन की। तो वेरियस अप्रोचेस हमारे सामने क्या हैं? कैन इन टू इन्फ्लुएंस द अजम्पशन एवेल्युएटर कंसिडर when analyzing particular curricula and varied pedagogical strategies. So जो लोग भी curriculum evaluation के लिए आते हैं और उनकी जो भी philosophy होती है, एक बंदे की अगर philosophy modernist है और वो curriculum देखता है progressive school का, तो उसको लगता है इट इज़ अ फुल फेलियर। और एक अगर curriculum evaluator progressive है और वो school में जाके curriculum सिर्फ बच्चों के उसको score मिलते हैं उस पर वो evaluate करना पड़ता है कि सिर्फ यही तरीका है करिकुलम एवेल्युएट करने का कि आप बच्चों के एकेडमिक अचीवमेंट देखें, तो प्रोग्रेसिव करिकुलम एवेल्युएटर कहेगा इट्स अ फेलियर। सो हाउ एक्चुअली अप्रोचेस चेंज आवर वे ऑफ एवेल्युएटिंग थिंग्स। लेट्स स्टार्ट अप विद द फर्स्ट मॉडल। स्टफलमैन मॉडल के चार मेजर कॉम्पोनेंट हैं, कॉन्टेक्स्ट, इनपुट, प्रोसेस एंड प्रोडक्ट, और ये मॉडर्निस्ट मॉडल है। लेट्स बिगिन। मॉडर्निस्ट मॉडल क्या है? Evaluation information is provided to management for decision making. So जो भी evaluation का हमारा key purpose है Staffelbein model में, वो ये है कि जो management होती है उसको ऐसी information दी जाए जिससे वो decision making कर सके। अब हमारे पास यहाँ पे Staffelbein model के actually ये चार steps हैं जिसे उसने चार type के evaluation कहा है, जो कि इसके model का हिस्सा है। सबसे पहले कॉन्टेक्स्ट की इवैल्यूएशन करनी पड़ती है। सबसे पहली इवैल्यूएशन क्या होती है स्टफलबिन मॉडल के अंदर, कि वो कॉन्टेक्स्ट की इवैल्यूएशन करते हैं, स्कूल के एक्चुअल एनवायरनमेंट की इवैल्यूएशन करते हैं जहाँ पे वो करिकुलम इम्प्लीमेंट हुआ होता है। इसका पर्पस ये होता है कि सबसे पहले तो उस रेलेवेंट एनवायरनमेंट को उसकी एक्चुअल पिक्चर के थ्रू डिफाइन किया जाए कि स्कूल्स के अंदर क्या रिसोर्सेज हैं और क्या कंडीशंस हैं, क्या स्कूल के अंदर वो लैब्स मौजूद हैं जहाँ पे ये जो करिकुलम के साइंस के करिकुलम के अंदर प्रपोज प्रैक्टिकल्स हैं वो करवाए जा सकें, क्या स्कूल्स के पास वो कंप्यूटर लैब्स मौजूद हैं
जो हमारे कंप्यूटर की किताबों में एक्टिविटीज़ दी गई हैं बच्चे उसको जाके कर सकें. सो दे एक्चुअली लुक एट द फिज़िकल एंड प्रोसेसेस एनवायरनमेंट ऑफ द स्कूल, जहाँ वो उस चीज़ को अवेलुएट करते हैं कि क्या चीज़ें मौजूद हैं क्या चीज़ें मौजूद नहीं हैं, वो कौन कौन सी चीज़ें हैं जो मौजूद नहीं हैं और जो मिस्ड अपॉर्चुनिटीज़ हैं, उसके पीछे क्या रीज़न है, क्या बजट नहीं था, क्या फंडिंग नहीं थी, क्या स्कूल के प्रिंसिपल को बजट मिला तो वो उस बजट को एलोकेट नहीं कर सका. सो ये क्या चीज़ें हैं, इनको हम कैसे लेके चल सकते हैं. टीचर्स के पास क्लासरूम में इलेक्ट्रिसिटी नहीं थी, इक्विपमेंट नहीं था, या इक्विपमेंट था तो फिर भी वो क्यों बच्चों को के साथ वो गोल्स अचीव नहीं कर सके. सो दैट्स हाउ दे एक्चुअली स्टडी द कॉन्टेक्स्ट. और ये कॉन्टेक्स्ट एवेल्यूएशन जो है ये एक टाइम की एक्टिविटी नहीं होती, ये कॉन्टीन्यूस एक्टिविटी होती है और इसे दो तीन दफ़ा चार दफ़ा एक प्रोसेस के अंदर एवेलुएट किया जाता है. इस कॉन्टेक्स्ट में रह के इसे इन डेप्थ समझा जाता है. जब हम कॉन्टेक्स्ट की एवेलुएशन कर लेते हैं, स्कूल को समझ लेते हैं, उस इलाके की डिस्ट्रिक्ट के स्कूल्स हैं सपोज करें, उसके हमें कॉन्टेक्स्ट का इल्म हो जाता है, तो नेक्स्ट हम एवेलुएशन करते हैं इनपुट की. ये क्या बताती है हमें, ये क्या करता है हमें इनपुट एवेलुएशन में, कि हमारे पास एक करिकुलम आ गया, हमने सबसे पहले स्कूल का कॉन्टेक्स्ट एवेलुएशन कर लिया. अब जब ये करिकुलम स्कूल में इम्प्लीमेंट हुआ तो फिर हम उन रिसोर्सेज को एवेलुएट करते हैं जो इस करिकुलम को इम्प्लीमेंट करने के लिए इस्तेमाल की गई. वो रिसोर्सेज क्या हैं, सबसे इम्पॉर्टेंट टीचिंग प्रोसेस, टीचर्स हैं वो रिसोर्सेज, कैसे उन्होंने लेसन प्लान बनाए, कैसे उन्होंने स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव्स बनाए, कैसे उन्होंने बच्चों के लिए एक्टिविटीज़ चूज़ की, और कैसे इस चीज़ को इंश्योर किया जाए कि जो उन्होंने एक्टिविटीज़ चूज़ की या जिस स्ट्रेटजी से बच्चों को पढ़ाया वो बेस्ट स्ट्रेटजीज थी लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करने के लिए, उसके लिए क्या एविडेंसेस मौजूद हैं और वो हम क्यों बिलीव करें, उसके लिए क्या हमारे पास बच्चों के रिजल्ट्स मौजूद हैं जो हम दिखा सकें और बता सकें कि बच्चों ने ये ऑब्जेक्टिव इन टीचिंग मेथड इन एक्टिविटीज़ इन स्ट्रेटजीज से अच्छे तरीके से अटेंड कर लिए. सो ये क्या है, इनपुट जिसके थ्रू करिकुलम इम्प्लीमेंट किया गया, बच्चों को पढ़ाया गया. और वो मेनली क्या है, वो मेनली ये है जो टीचर क्लासरूम में कर रहा है, कैसे वो लेसन प्लान बना रहा है, कैसे वो स्ट्रेटजीज बना रहा है, कैसे वो टीचिंग लर्निंग प्रोसेस को फैसिलिटेट कर रहा है. दे एक्चुअली एवेलुएट दिस थिंग एंड दिस इज नॉन एज इनपुट एवेलुएशन. वंस वी हैव डन फ्रॉम द स्कूल कॉन्टेक्स्ट और हमारे जो टीचिंग लर्निंग प्रोसेस इनपुट एवेलुएशन कर लेते हैं, तो हमारा थर्ड लेवल आता है प्रोसेस एवेलुएशन का. प्रोसेस एवेलुएशन आपकी वो एवेलुएशन है जब स्कूल के जनरल कॉन्टेक्स्ट से निकल के क्लासरूम में टीचर्स की रोल से निकल के अब आएगी आपके डिसीजन मेकर्स के ऊपर, आपके प्रिंसिपल्स मेंटोर्स के ऊपर, कि किस किस्म के इम्प्लीमेंटेशन डिसीजन लिए जाएं ताकि कंट्रोल किया जा सके, मैनेज किया जा सके करिकुलम इम्प्लीमेंटेशन को. सो व्हाट इट एक्चुअली डज, इट इज़ यूज्ड टू डिटरमिन द कंग्रुएंसी बिटवीन द प्लान एंड एक्चुअल एक्टिविटीज. जो एक्टिविटीज़ प्लान की गई थी और जैसे उन एक्टिविटीज़ को किया गया उनमें आपस में कितनी सिमिलैरिटीज़ हैं और कितनी डिफरेंसेस हैं, उन एक्टिविटीज़ को जिस तरीके से प्लान किया गया था उसको किस तरीके से कंट्रोल किया गया, मैनेज किया गया, प्रिंसिपल ने उसको कैसे फैसिलिटेट किया, और जब वो एक्टिविटीज़ हुई तो एक्चुअली एक्टिविटीज़ क्या थी, वो वैसी थी जैसे प्लान हुई थी या उनमें डिफरेंसेस थे तो वो क्या थे. प्रोसेस एवेलुएशन जो है वो इम्प्लीमेंटेशन के टाइम पे भी की जाती है और ये पायलटिंग प्रोसेस होता है. इसी में हम देख लेते हैं कि ये जो हम करिकुलम इम्प्लीमेंट करने जा रहे थे या जा रहे हैं उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए जो भी हमारी प्लानिंग की गई है क्या वो प्लानिंग सही है. पायलटिंग में हमें पता चल जाता है कि हमारी प्लानिंग में कहाँ कहाँ पर फ्लॉज हैं और फिर हम उन फ्लॉज को उस पायलटिंग में ही ठीक कर लेते हैं. It enables evaluator to anticipate and overcome procedural difficulties. So, जब हम piloting कर लेते हैं तो हमें पता चल जाता है कि जब हम curriculum को implement करेंगे यानी वो process adopt करेंगे जिसके through ये curriculum district के जो officers हैं उनको दिया जाएगा, फिर उसके बाद principals को, mentors को, आपके subject specialist को, school teachers को इस नए curriculum के बारे में बताया जाएगा, उस प्रोसेस को जो अडॉप्ट किया जा रहा है उसके क्या फ्लॉज हैं. अगर वो आपको छोटे से सैंपल पे पता चल जाते हैं तो
तो हम क्या करते हैं, उस प्रोसेस को इम्प्रूव कर लेते हैं बड़े तमाम स्कूलों में इम्प्लीमेंट करने से पहले. प्रोडक्ट एवेलुएशन जो है, दैट इज़ अ लास्ट पार्ट ऑफ एवेलुएशन ऑफ स्टफलबीन मॉडल. हमारे कॉन्टेक्स्ट की एवेलुएशन करने के बाद, इनपुट की एवेलुएशन करने के बाद, उस प्रोसेस से जिसके थ्रू इम्प्लीमेंट हुआ है उसको एवेलुएट करने के बाद, देन वी कम अप एट द एंड ऑन द प्रोडक्ट एवेलुएशन. टू व्हाट एक्सटेंट आर द ऑब्जेक्टिव्स बीइंग मेट. Product evaluation provide information that enable evaluator to decide whether or continue, terminate or modify the new curriculum. So हम product evaluation में ये check करते हैं at the end कि हमारे curriculum के objective achieve हुए या नहीं हुए. क्योंकि ये modernist model है और आपका Taylor model और Wheeler model दोनों modernist model के ऊपर based करते हैं, behavioral model है. तो definitely product evaluation क्या है कि end में students क्या बने, क्या उनमें वो स्किल्स, वो नॉलेज डेवलप हो गया, तो इसको हम कैसे एवेलुएट करेंगे. डेफिनेटली स्टूडेंट के टेस्ट लेके, उनके एकेडमिक स्कोर से. सो हमारे पास स्टफलबीन का मॉडल चार चीज़ें एवेलुएट कर रहा है, स्कूल की रिसोर्सेज, एफर्ट्स, उसकी वो तमाम कॉन्टेक्स्ट को जहाँ देखा जा रहा है कि स्कूल की कितनी कैपेसिटी थी हर किस्म की और कहाँ कहाँ लूप होल्स थे. नंबर टू लेवल पे कि टीचर्स ने उस करिकुलम को कैसे पढ़ाया, कौन सी स्ट्रैटेजी से पढ़ाया, कैसे उसको प्लान किया. नंबर थ्री, जब वो करिकुलम इम्प्लीमेंट किया जा रहा था तो ऊपर की सतह पे उसकी इम्प्लीमेंटेशन प्लान कैसे था, उसका मैनेजेरियल प्लान क्या था और वो सक्सेसफुल था कि नहीं था. और लास्ट पॉइंट था कि जो स्टूडेंट्स इस पूरी एक्टिविटीज़ में जो की फोकस था वो ये था कि स्टूडेंट्स में चेंज लाया जाए, वो चेंज आया या नहीं आया. नाउ हियर इज़ द मॉडल, इश्नर्स कनोशरशिप मॉडल. सो व्हाट इट इज़, इसके अंदर जो इम्पॉर्टेंट चीज़ है जो हम अभी ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि मल्टीपल रिसोर्सेज से डाटा लिया जाता है ताकि एक्चुअल स्कूल की पिक्चर हमारे सामने आ सके. जो हमें इतनी रिच डिस्क्रिप्शन बताई जाती है क्लासरूम्स के बारे में, लाइब्रेरीज़ के बारे में, कैंटीन्स में जो कुछ हो रहा होता है, ह्यूमन एक्टिविटीज़ ग्राउंड में, टीचर्स का और स्टूडेंट का इंटरेक्शन, स्टूडेंट टू स्टूडेंट का इंटरेक्शन, लाइब्रेरीज़ में स्टूडेंट्स की एक्टिविटीज़ की रिच ऑब्जर्वेशन, कि वो क्या कर रहे हैं, कैसे पढ़ रहे हैं, कैसे रिसोर्सेज को इस्तेमाल कर रहे हैं, उनकी लेवल ऑफ एंगेजमेंट क्या है, ये क्या कहलाती हैं एजुकेशनल लाइफ. कैसे एक नया प्रोग्राम करिकुलम स्टूडेंट्स की और टीचर्स की जो एजुकेशनल लाइफ है उसे इफ़ेक्ट करता है, और उसको एक रिच डिस्क्रिप्शन में ये बताते हैं. और वो रिच डिस्क्रिप्शन कहाँ से आती है, जब वो 5 डायमेंशन में डाटा लेते हैं. सबसे पहले वो करिकुलम डॉक्यूमेंट उठाते हैं और उसका सबसे पहले असेसमेंट करते हैं, और इसको हम कहते हैं इंटेंशनल एवेलुएशन. करिकुलम डॉक्यूमेंट की गोल्स और ऑब्जेक्टिव देखते हैं और उसमें स्टैंडर्ड्स, बेंचमार्क्स देखते हैं, और ये देखते हैं कि स्टूडेंट लर्निंग आउटकम क्या है. क्यों देखते हैं, इसलिए देखते हैं कि वो ये जानना चाहते हैं कि जो करिकुलम डॉक्यूमेंट है अंग्रेज़ी का, मैथमेटिक्स का, साइंस का जो आपने पढ़ा, उसमें स्टैंडर्ड्स हैं, गोल्स हैं, ऑब्जेक्टिव्स हैं, बेंचमार्क्स हैं, स्टूडेंट लर्निंग आउटकम है, इनको बनाने की क्या तुक है. अब बच्चे इतनी चीज़ें क्यों सीखेंगे, इससे सीखने से बच्चों को क्या फ़ायदा हासिल होगा, इसका क्या मेरिट है, क्या वैल्यू है. जब बच्चे ये सब चीज़ें पढ़ लेंगे तो इनको पढ़ने के बाद उनकी पर्सनल लाइफ में, उनकी इमोशनल लाइफ में, उनकी सोशल लाइफ में क्या फ़र्क आएगा, उनकी प्रोफेशनल लाइफ में क्या फ़र्क आएगा, कैसे वो सोसाइटी में अच्छे चेंज को ला सकेंगे. सो इतना जो करिकुलम चेंज है और जो इतने बड़ा करिकुलम होता है जो हम बच्चों को इतना पढ़ाते हैं, आखिर उसको पढ़ाने का फ़ायदा क्या है, उसकी वैल्यू क्या है, और उसको पढ़ने के बाद बच्चे के पर्सनल और सोसाइटी के जनरल लेवल पे उसका क्या फ़ायदा होगा. दे असेस इट बाय असेसिंग क्रिटिकली, लुकिंग एट द करिकुलम डॉक्यूमेंट इटसेल्फ एंड इट्स गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव्स एंड डेफिनेटली एम्स. सेकंड लेवल पे आ जाता है स्ट्रक्चर एवेलुएशन. स्ट्रक्चर एवेलुएशन में क्या आ जाता है, वो असेस करते हैं करिकुलम डिज़ाइन को, स्कूल के ऑर्गेनाइजेशन को, कि क्या करिकुलम डिज़ाइन है और स्कूल कैसे जो है उसकी क्या वैल्यू सिस्टम है. जस्ट सपोज़ कि आपका करिकुलम डिज़ाइन जो है वो लर्नर सेंटर्ड है और जो आपका स्कूल है वो आपका ट्रेडिशनल अथॉरिटेरियन स्कूल है जहाँ पे टीचर लेक्चर देता है
और स्टूडेंट्स को नोट्स देता है, स्टूडेंट नोट्स को पढ़ते हैं, याद करके आते हैं, टीचर्स को अगले दिन सुनाते हैं। और टेक्स्ट बुक के थ्रू उस स्कूल में पढ़ाने की आदत है। और पूरे स्कूल का स्ट्रक्चर जो है वो इंतहाई अथॉरिटेरियन और रिजिड है, जिसमें प्रिंसिपल्स भी हैं, एक हायरार्की है स्ट्रिक्ट किस्म की, और उनमें स्ट्रिक्ट किस्म की मॉनिटरिंग होती है, चेक एंड बैलेंस होता है, टाइम टेबल है, स्पेसिफिक टाइम पे आपकी क्लासेस होती हैं, स्पेसिफिक टाइम पे ब्रेक होती है, लैब का टाइम होता है, और एक स्ट्रिक्ट रूल्स को फॉलो अप किया जाता है। एक ऐसा स्कूल की ऑर्गेनाइजेशन है जहाँ मे बी लर्नर सेंटर करिकुलम अप्लाई ही नहीं हो सकता। क्यों? ऐसे स्कूल में कैसे हो सकता है जहाँ डिसीजन मेकिंग सिर्फ अथॉरिटी करती हो, टीचर्स उसमें शामिल ना होते, जहाँ टीचर्स को खुद राइट ना मिलते हों डिसीजन मेकिंग लेने के, वो बच्चों को क्लास में कैसे राइट देंगे कि वो लर्नर सेंटर करिकुलम के थ्रू पढ़ाएं और बच्चे अपनी एक्टिविटीज़ को खुद लीड करें। सो ये तमाम इम्पॉर्टेंट चीज़ें हैं वो करिकुलम को असेस करते हैं कि करिकुलम का डिज़ाइन क्या है, वो क्या मांग रहा है, क्या स्कूल ऑर्गेनाइजेशन का स्ट्रक्चर ऐसा है कि वहाँ पे ये डिज़ाइन इम्प्लीमेंट हो भी सकता है या नहीं हो सकता। अगली स्टेज आती है जिसकी एवेल्युएशन होती है, वो करिकुलर की है। आर करिकुलम स्पेसिफिक कंटेंट एंड हाउ दे आर ऑर्गेनाइज सीक्वेंस, किस तरीके से उनको ऑर्गेनाइज किया गया है, किस तरीके से उनको सीक्वेंस किया गया है, फिर दोबारा से वो करिकुलम के उन चीज़ों को देखते हैं, कंटेंट को देखते हैं, उसके ऑर्गेनाइजेशन और सीक्वेंस को देखते हैं। चौथे लेवल पे आ जाती है पेडागॉजिकल एवेल्युएशन, उसके अंदर क्या चीज़ असेस की जाती है, इंस्ट्रक्शनल डिज़ाइन टीचिंग स्ट्रेटजीज, क्या इंस्ट्रक्शनल अप्रोचेज जो हैं वो करिकुलम के एम और कॉन्टेंट को सूट करती हैं। अगर डिज़ाइन है आपका लर्नर सेंटर्ड, तो डेफिनेटली टीचिंग लर्निंग स्टाइल कौन से होंगे जो लर्नर सेंटर्ड हो, जहाँ बच्चे ज़्यादा काम करेंगे और जहाँ बच्चे जो हैं खुद अपने लिए एक्टिविटीज़ चूज़ करेंगे, ग्रुप बनाएंगे, प्रॉब्लम सॉल्विंग करेंगे, प्रोजेक्ट्स बनाएंगे, और ज़्यादा काम बच्चों की हैंड्स ऑन एक्टिविटीज़ पे होगा, उनकी डिसीजन मेकिंग, उनकी जो वॉइस है उसको शामिल किया जाएगा और इम्पोर्टेंस दी जाएगी। तो एक अथॉरिटेरियन हमारे ट्रेडिशनल स्कूल में तो लर्नर सेंटर्ड करिकुलम नहीं जो है इम्प्लीमेंट हो सकता, क्योंकि स्कूल का एनवायरनमेंट कल्चर ही ऐसा नहीं होता जो कि पावर शेयरिंग पे बिलीव करता हो, या ऐसी डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ पे बिलीव करता हो जहाँ स्टूडेंट अपना इंडिपेंडेंट रोल क्लास में लें और डिसीजन मेकिंग करें कि उन्होंने आज क्या सीखना है, स्पेशली जब वो ये डिसीजन मेकिंग की पावर टीचर्स और बाकी जो एम्प्लॉयज़ हैं उन्हें नहीं देते। सो व्हाट दे डू एट द फोर्थ लेवल, वो पैडागॉजी की कैसे पढ़ाया जा रहा है उसको एवेलुएट करते हैं कि क्या टीचिंग स्ट्रेटजीज जो हैं वो करिकुलम की इंस्ट्रक्शन गोल और कंटेंट के साथ मैच करती हैं या नहीं करती। पांचवी एवेलुएशन किसकी है, क्या असेस करते हैं, एवेलुएशन इटसेल्फ, इजंट इट सरप्राइजिंग, एंड व्हाट इट इज, हाउ आर एवेलुएशन डेटा ऑब्टेंड, हाउ इज द करिकुलम असेस्ड, आर टेस्ट अदर एवेलुएशन मेथड गिविंग अ फुल एक्यूरेट पिक्चर ऑफ द स्टूडेंट प्रोसेस। सो जब वो स्कूल से डाटा ले लेते हैं तो उसके बाद वो ये बताते हैं कि जिस तरीके से हमने डाटा लिया है क्या वो तरीके ठीक हैं, क्या हमें स्टूडेंट के स्कोर एक्चुअल और फुल पिक्चर बता देंगे कि ये स्टूडेंट की एक्चुअल प्रोग्रेस क्या हुई है, रट्टा मारे नॉलेज के अलावा, मेमोराइजेशन की हुई इफेक्ट्स के अलावा, क्या स्टूडेंट्स के वैल्यूज़, उनके एटीट्यूड्स और बिहेवियर में चेंज आया है, और ये कि जो हम मेथड इस्तेमाल कर रहे हैं करिकुलम एवेलुएशन के लिए उसके लिए हमें और किस किस किस्म के डाटा की ज़रूरत थी, क्या वो एवेलुएशन हमें एट द एंड ऑफ द डे कंप्लीट पिक्चर दे रही है कि नहीं दे रही। दैट इज़ वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग जो कि हमारे पोस्ट मॉडर्न एवेलुएशन मॉडल को डिफरेंट बनाता है। वो उस एवेलुएशन की भी एवेलुएशन करते हैं जिसके थ्रू उन्होंने डाटा लिया होता है। डाटा सोर्सेज फॉर खनोर शोरशिप एवेलुएशन आर मैनी, एवेलुएटर ऑब्जर्व टीचर क्लासरूम नोट हाउ दे इंटरेक्ट विद स्टूडेंट एंड इंटरव्यू स्टूडेंट, दे कैन इंक्लूड पर्टिकुलर इंस्ट्रक्शन मटीरियल, स्टूडेंट प्रोडक्ट, टीचर मे टेस्ट एवरीथिंग। सो जब हम पोस्ट मॉडर्न प्रोग्रेसिव और ह्यूमनिस्टिक मॉडल्स को देखते हैं तो उसमें एवेलुएटर सिर्फ स्टूडेंट के टेस्ट के स्कोर नहीं लेता, वो उस स्कूल में आके एक कंसिडरेबल टाइम गुजार के स्कूल के कल्चर को, एनवायरनमेंट को, टीचर्स को, स्ट्रक्चर को, करिकुलम को इन डेप्थ समझने की कोशिश करता है
और वो ये भी बताता है कि उसका डाटा ऑथेंटिक और सही डाटा है, और वो मैक्सिमम कोशिश कर रहा है ये डाटा जो मल्टीपल रिसोर्सेज से लिया गया है कि वो एक्चुअल और एक्यूरेट पिक्चर स्केच कर सके कि स्टूडेंट की प्रोग्रेस कैसे हुई, ये करिकुलम सही इम्प्लीमेंट हुआ या नहीं हुआ, स्टूडेंट्स के अंदर जो स्किल्स, एटीट्यूड और बिहेवियर डेवलप करने थे वो डेवलप हुए या नहीं हुए।